बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अभी पर क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है, फिट फाट है। ये अभी ना एक कबूतरी पकड़ी है, ये काली सी ना, ये बारिश बड़ी हुई है आज भी ना इधर, इसलिए ये देखो, ये पैर में इसके कड़ी डली हुई है। ये भी दाना डाल रहे थे, पल्लों पे ही है किसी कबूतरी ना, तो निकल निकल आई है। देखें रंग रूंग कोई नहीं लगा हुआ, दो पर इसके जो है ना पटाई हुई है, बाकी ये जी 8 नंबर, ओहो 8 नंबर कड़ी डली हुई है इसमें। ये देखें, ये कड़ी डली हुई है, ये इसकी आँख है, और ये देखें, ये हमें कहा चले दोस्तों के साथ शेयर करें, ज़रा नए आने वाले दोस्त ज़रा चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करा करें जी। देखें आजकल चिड़ी मरी रूज पे है, मैं तो खैर आता ही शाम को ऊपर, तो कोई ना कोई एक आधा शिकार तैयार ही होता है, फिर कोई कबूतर देखे ना ऊपर होता है शाम को, इस टाइम आके दाना डालता हूँ ना मैं, फिर तो वो ये सारे, तो इसलिए फिर ये ऊपर कोई ना कोई बैठा होता है मेरे आने से पहले। मैं आता ही 6 बजे ऊपर, तो ये देखें, ये चलें जी, ओके जी, अल्लाह हाफिज़ जी। नए आने वाले दोस्त ज़रा फिर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें जी। ठीक है जी।